तो सभी भाई लोगों को जय श्री राम, हर हर महादेव। बहुत भाई लोगों का कहना है कि भैया आप सुमन साहब बॉक्स कंपटीशन में कब पहुंचेंगे। तो आप लोग पीछे देख रहे होंगे कि सेटअप यहाँ पे मुकेश भैया का लगा हुआ है, जय भोले। और लेट सही सही लेकिन इस बार हम लोग भी पहुँच चुके हैं। और आप लोगों को चैनल पे तो मिल ही गया होगा, हर मतलब बहुत सारे यूट्यूबर भाई लोगों को डाल ही दिए होंगे यहाँ का, कि यहाँ का सेटअप का रिस्पांस कल कैसा था। हम लोग तो सेटअप का रिस्पांस नहीं सुन पाए हैं और अभी पहुँचे तो अभी तक तो साउंड सिस्टम ही आपका चालू नहीं हुआ है। कुछ देर में चालू हो जाएगा तो वीडियो पे आप लोग बन रहिएगा, आप लोग को दिखाएंगे। और ये जो एरिया है आपका, ये आपका झारखंड का जो ज़िला है चक्रधरपुर, तो चक्रधरपुर के साइड में एक छोटा सा गांव है सुमन साई, वहीं पे ये एरिया पड़ता है। और ये एरिया को हम लोग स्पेशल फॉर कंपटीशन के लिए जानते हैं, साउंड सिस्टम का जो कंपटीशन था उसके लिए। तो इस बार जो कंपटीशन नहीं हो रहा है, इस बार जो मुकेश भैया का सिंगल सेटअप लगा हुआ है। तो सेटअप में क्या क्या लगा हुआ है ये आप लोग को पहले दिखा देते हैं, उसके बारे में आगे भी बात करेंगे। तो जैसा कि मैंने आप लोग को पहले बोला था 56 मतलब 50 बेस, तो यहाँ पे 50 नहीं एक कम मतलब 49 बेस लगा हुआ है। इधर देख सकते हैं। फिलहाल आप लोग को सेटअप का लुक कैसा लग रहा है वो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। इधर लाइनर वगैरह जो सब हैंगिंग सिस्टम में लगा हुआ है और बीच में आपका जय भोले का नेम बोर्ड लगा हुआ है। एक्चुअल में यहाँ पे जो है सेटअप बढ़ा के लगता और ज़्यादा बढ़ने वाला था, लेकिन कुछ मतलब कारण से जो है सेटअप इतना ही रखा गया 49 बेस, जो कि इनफ होता है। तो और जैसा कि पिछला बार हम लोग पट्टा मुंडई गए थे तो वहाँ पे जो है उस लेवल का फील नहीं आया था, क्योंकि वहाँ पे जो है सेटअप को बजने ही नहीं दिया गया था। सेटअप बजता ना तब माहौल तगड़ा होता, लेकिन वो चीज़ हम लोग वहाँ पे नहीं सुन पाए। वो चीज़ यहाँ पे सुनने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो हम लोग देखेंगे और वो आप लोग को दिखाएंगे भी और बताएंगे भी। और फिलहाल यहाँ का माहौल वगैरह देख सकते हैं इधर कैसा है, नहीं है एकदम साइड एरिया है पूरा। यहाँ पे पुलिस प्रशासन का कोई झंझट नहीं है। तो कुछ देर में साउंड चेक वगैरह भी होगा, तो आप लोग वीडियो पे बने रहिए, आप लोग को साउंड चेक भी सुनाएंगे। तो चलिए वीडियो को आगे करते हैं। तो फिलहाल दोस्तों डीजे चालू हो चुका है और इधर देख सकते हैं यहाँ पे मशीन वगैरह जो है आपका ये सब भी जो चालू होने ही वाला है थोड़ा देर में। बाकी बात भैया सब भी आ ही गए हैं। और इधर ऑपरेटर बाबू शिवा भैया और भैया कब तक बचेगा? अभी बच जाएगा। फिलहाल देख सकते हैं यहाँ पे जय भोले का हथियार सब। हाँ एक ये है एक वो है। हाँ कीजिए कोई दिक्कत नहीं, करो बिंदास। यहाँ पे देख सकते हैं कितना सारा ATI प्रो का एम्पलीफायर सब लगा हुआ है। इधर भी आपका ATI, उधर भी ATI, उधर भी ATI, उसके बगल में भी सब ATI फुल जो है आपका यहाँ पे ATI प्रो के ब्रांड वगैरह सब लगा हुआ है। इधर पीछे आपका मुकेश भैया भी आ चुके हैं इधर। तो ज़्यादा देर ना करके आप लोग को टेस्टिंग में ले चलते हैं और यहाँ का रिस्पॉन्स कैसा रहता है वो भी आप लोग को बताएंगे। फिलहाल देख सकते हैं भैया भी जो यहाँ पे एम्पलीफायर वगैरह ऑन करने ही वाले हैं। Ladies and gentlemen, presenting you DJ and Professional, play by Nikam Bhai, the best mafia, Monster King is here, ready to dance, प्यारे भैया जो कुछ करना था करो, DJ and आ रहा है। বৈশাখের প্রীতি শুভেচ্ছা একগুচ্ছ ভালোবাসা आप लोग नाम तो सुना ही होगा डीजे अभिजीत म्यूजिक सेंटर वल्लभपुर से
उठसे उडी बाबा सालबोली से
कितना ज़्यादा प्रेशर आ रहा है। जो चीज़ हम लोग पटामुंडे में सुनने के लिए फील करने के लिए गए थे वो चीज़ वहाँ पे नहीं मिला, क्योंकि वहाँ पे बजने ही नहीं दिया गया। तो वो चीज़ का फील हम लोग को यहाँ पे मिला है। इतना खतरनाक सेटअप बज रहा है। आप लोग को मतलब जो है हेडफोन लगा के सुनिए, आप लोग को समझ में आ जाए कितना खतरनाक सेटअप बज रहा है। देख रहे हैं कितना दूर से वीडियो बना रहे हैं, इतना दूर से बनाने के बाद भी प्रेशर पूरा क्लियर आ रहा है एकदम।